भाई क्यों नहीं सपोर्ट होगा, नहीं होगा तो ड्राइवरी कर रहे हैं तो छोड़ना पड़ेगा, गाड़ी है तो बेचना पड़ेगा। हाँ भाई अभी ये काम थोड़ी करेंगे। 5 लाख 7 लाख कहाँ से लाएंगे कहाँ से भरने के? लाएंगे? कानून का विरोध नहीं कर रहे हो आप लोग? ए उस्ताद, कानून का विरोध नहीं कर रहे हैं? विरोध करेंगे। अभी खड़ा कर देंगे गाड़ी? खड़ी है ना? विरोध करिए, बहुत बेकार कानून लगा है। नमस्कार दोस्तों, हमारे नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो लास्ट वीडियो में तो मैं चला गया था उज्जैन और आज हड़ताल का दूसरा दिन है। कल 1 तारीख था, आज 2 तारीख है, तो हड़ताल का आज दूसरा दिन है। तो मैं सोचा थोड़ा मार्केट में निकलते हैं और रियलिटी देखते हैं कि गाड़ियाँ चल रही हैं कि खड़ी है चाहे, और ड्राइवर लोग क्या कर रहे हैं। तो उसका मैं सोचा थोड़ा आज वीडियो बनाऊँ। कल तो मैं चला गया था उज्जैन, लास्ट वीडियो में जैसा आप लोग ने देखा ही कि उज्जैन चला गया था। तो निकलते हैं थोड़ा मार्केट में और स्थिति देखते हैं कि मार्केट का स्थिति क्या है और मार्केट वगैरह कैसा काम कर रहा है और गाड़ियाँ चल रही कि नहीं चल रही है। बाकी हड़ताल का तो हम लोग 100% समर्थन कर रहे हैं। हमने तो 3-4 दिन पहले से ही गाड़ी खड़ा करके रखा है कि जब तक ये काला कानून जो सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा जो लागू किया गया है, इसमें कुछ फेरबदल नहीं किया जाएगा तब तक नहीं होगा। तो आप भी वीडियो में बने रहो और निकलते हैं मार्केट में, दिखाते हैं कि स्थिति क्या है, गाड़ियाँ चल रही कि नहीं चल रही है। और हम प्रॉपर सूरत गुजरात के अंदर है, तो यहाँ की स्थिति में आपको दिखाने जा रहा हूँ। लोकल PITS का बस जो चलता है सूरत के अंदर, ये भी सब गाड़ियाँ खड़ी हो गई हैं। आप लोग देख सकते हो लाइन से पूरा बसों का लाइन लग गया है, क्योंकि ड्राइवर तो सभी है ना, तो सब सपोर्ट कर रहे हैं। आप लोग देख सकते हो पूरा का पूरा बस इधर लाइन से खड़ा हो गया है, कोई ड्राइवर गाड़ी नहीं चला रहा है। तो हड़ताल का असर तो दिख रहा है सूरत के अंदर। अभी और आगे चलते हैं, देखते हैं कि क्या स्थिति परिस्थिति है। देख लीजिए सब का सब इधर गाड़ी खड़ी है, कोई गाड़ियाँ इधर अनाज उनाज वाली चल भी रही है। अभी हमें भारत नगर ट्रांसपोर्ट एरिया सूरत में, और इधर भी सब का सब गाड़ी खड़ा पड़ा है। कोई गाड़ी मतलब लोड वोड नहीं कर रहा है, सब गाड़ियाँ खड़ी हैं। आप लोग देख ही सकते हो इधर भी गाड़ियाँ, ये छोटा गाड़ियाँ बस चल रही हैं, बड़ी गाड़ी सब खड़ी है। देखते हैं अगर कोई बात करने को तैयार होता है तो बात करा के पूछते हैं क्या दशा है। इधर देख सकते हो सब गाड़ियाँ खड़ी हैं, सब कोई खड़ा कर दिया है गाड़ी। इधर VRL की भी गाड़ी खड़ी है, इधर कंटेनर भी खड़ा है। नहीं जा रहे हैं भाई सब कोई। हड़ताल का सपोर्ट कर रहे हैं क्या आप लोग भी? हाँ ना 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 ना, मीडिया नहीं है, YouTube चैनल है एक। भाई क्यों नहीं सपोर्ट करेंगे, वही तो बात हो रही है ना। अरे हम भी ड्राइवर ही हैं, हमारे पास भी गाड़ी है। भाई क्यों नहीं सपोर्ट होगा, नहीं होगा तो ड्राइवरी कर रहे हैं तो छोड़ना पड़ेगा, गाड़ी है तो बेचना पड़ेगा। हाँ भाई अभी ये काम थोड़ी करेंगे। 5 लाख 7 लाख कहाँ से लाएंगे कहाँ से भरने के? लाएंगे? वही थोड़ा यही इधर बात हो इधर। रही कि दूसरा काम अब सीखना पड़ेगा, जब कमाना ही खाना है। कहाँ का गाड़ी लोड किए हो आप? अभी लोड नहीं किए हैं, बनारस से लोड हो गया। बनारस? अच्छा, RK में चलते हैं क्या? RK में, ठाकुर साहब में? चलिए बढ़िया है। मैं बोला थोड़ा देखो क्या स्थिति है यहाँ का। नहीं, स्थिति सही है भाई, अब कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। अब कहाँ सबसे ज़्यादा 10 साल की सज़ा कौन काटेगा भाई? हाँ अब 7 लाख 5 लाख कहाँ पाएंगे? वही ना। चलिए इस हिसाब से अगर खुद की गाड़ी है तो बेचना पड़ेगा, ड्राइवरी कर रहे हैं तो छोड़ना पड़ेगा। तो वही तो बात है, कहाँ से लाएंगे? वही बात हो रही है ड्राइवर साहब से कि दूसरा काम तलाश रहे हैं। दूसरा काम? हाँ भाई, क्या सही बात है, कहाँ से लाएंगे 5 लाख 10 लाख? वापस नहीं होता है तो भाई सही है कि कानून में फेरबदल किया जाए। हाँ हाँ यही बात है। चलिए, एक इधर भी गाड़ी लोड कर करके सब लोग खड़ा कर रहे हैं और जाएंगे, जब कानून ख़त्म होगा तो ही जाएंगे। कानून का विरोध नहीं कर रहे हो आप लोग? ए उस्ताद, कानून का विरोध नहीं कर रहे हैं? विरोध करेंगे। अभी खड़ा कर देंगे गाड़ी? खड़ी है ना? विरोध करिए, बहुत बेकार कानून लगा है। खड़ी हो गई, लोड हो गई, खड़ी हो गई। हाँ, कहाँ लोड किए? कानपुर इलाहाबाद। सब कोई अपना अपना गाड़ी लोड करके इधर खड़ा कर दे रहा है, कोई जाएगा नहीं ऐसा बोल रहे हैं लोग।
और जो माल स्टॉक में पड़ा है गोडाउन में जगह नहीं रखने के लिए, इसके लिए ऐसा कर रहे हैं। चलिए देखते हैं, स्थिति यही रहेगा जब तक ये कानून में फेरबदल नहीं होगा, तब तक तो मुश्किल है कि कोई गाड़ी चलाएगा। हम भी अपना गाड़ी खड़ा ही कर दिए हैं, तो मैं सोचा थोड़ा मार्केट में निकल के अगर वीडियो बना के देखूँ कि क्या स्थिति परिस्थिति है। चलते हैं और देखते हैं, अगर कोई मिलता है तो बात करते हैं। तो दोस्तों हल्का फुल्का घूम के मैं चला गया मार्केट में। हर जगह गाड़ियाँ खड़ी हैं, हर जगह सब कोई विरोध कर रहे हैं और सब कोई गाड़ी भर भर के खड़ा कर रहा है, क्योंकि गोडाउन में जगह नहीं है ना। तो जो बड़ी बड़ी ट्रांसपोर्टें हैं जिनका ज़्यादा स्टॉक है वो लोग क्या कर रहे हैं, गाड़ी भर के और खड़ा करवा दे रहे हैं। तो छोटा सा वीडियो मैंने सोचा कि शूट करके बताऊं, और हम लोग भी इसका बहुत ज़ोरों शोरों से सपोर्ट कर रहे हैं। हमारा भी गाड़ी 4 दिन से खड़ा है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया। आज 2 तारीख है तो कल भी खड़ा रहेगा, और कल देखेंगे थोड़ा हजीरा साइड में निकलेंगे और इधर कामरेज साइड में जो मेन हाईवे है, नेशनल हाईवे नंबर 48, उस साइड में निकलेंगे और वहाँ का भी स्थिति आपको दिखाएंगे। तो मैं छोटा सा ये वीडियो बना पाया। और एक शिकायत हो, जो जितने बड़े बड़े यूट्यूबर लोग हैं जो वीडियो बनाते हैं, यूट्यूबर लोग जिसका अच्छा खासा सब्सक्राइबर है, वो लोग मैं देख रहा हूँ कि सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। ठीक है, मैं नाम किसी का नहीं लेना चाहता हूँ, पर ये मैं देख रहा हूँ कि वो लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। तो पता नहीं किस चीज़ का डर रहे हो आप लोग, या तो सरकार से डर रहे हो कि ताकि हमारा यूट्यूब चैनल का कुछ हो ना जाए। ठीक है, तो अभी हम तो नहीं बता सकते कि उनके मन में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। बाकी जितने कम सब्सक्राइबर वाले, जितने मतलब ट्रक का ब्लॉग बनाते हैं, जैसे अपना बिकी भाई है, बिकी ट्रकिंग ब्लॉग वाला, एजे ब्लॉग है, ये लोग सबको देख रहा हूँ। ये लोग तो वीडियो लगातार डाल रहे हैं और मैं भी डाल रहा हूँ। कुछ हो तो नहीं रहा है हमारे साथ में, हम लोग वायलेंस नहीं कर रहे हैं, हम लोग जो हकीकत है वही दिखा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए छोटा सा वीडियो हमारा था आज, क्योंकि गाड़ी वाड़ी जब चलेगा तब तो जाके बढ़िया से ट्रक वाला वीडियो आपको दिखा पाएंगे। तो अगर वीडियो आपको ठीक ठाक लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन कॉल पे सेट करिएगा। आपके लिए बढ़िया ट्रक वाला वीडियो लेके आते रहेंगे। तो देखते हैं, कल मैं जल्दी उठ के थोड़ा इधर हजीरा साइड में भी जाऊँगा, फिर कामरेज साइड में जाऊँगा। कल बढ़िया वीडियो बनाऊँगा। ठीक है, आज ऐसे मैं बहुत थका आ रहा हूँ। सुबह आया था 3 बजे उज्जैन से, तो थोड़ा नींद वगैरह भी पूरा नहीं हुआ है, तो अभी थोड़ा आराम कर लेते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और जय श्री राम।